तो हमारा अगला वर्ड है ऑस्कल्टेशन। ओके, सो ये एक नाउन है। अब इसका मतलब क्या होता है? सिंपल है। जब भी आप डॉक्टर के पास जाते हैं और वो स्टेथोस्कोप लगाकर आपके दिल या लंग्स की आवाज़ सुनते हैं ना, बस उसी एक्शन को, उसी प्रोसेस को हम ऑस्कल्टेशन कहते हैं। बेसिकली शरीर के अंदर के साउंड्स को सुनकर डायग्नोसिस करने का एक तरीका है ये। चलिए, अब इसको एक सेंटेंस में यूज करके देखते हैं। द डॉक्टर परफॉर्म्ड एन ऑस्कल्टेशन ऑन द पेशेंट्स लंग्स टू चेक फॉर एनी ब्रीदिंग इरेगुलरिटीज। बिल्कुल सीधा सा मतलब है इसका कि डॉक्टर ने पेशेंट के लंग्स को अच्छे से सुना स्टेथोस्कोप से, ये चेक करने के लिए कि उनकी सांस में कोई गड़बड़ तो नहीं है। ओके, एक और एग्जाम्पल लेते हैं। रेगुलर ऑस्कल्टेशन इज अ की पार्ट ऑफ अ स्टैंडर्ड फिजिकल एग्जामिनेशन। इसका क्या मतलब हुआ? मतलब जब भी आप रूटीन हेल्थ चेकअप के लिए जाते हैं तो डॉक्टर हमेशा आपके हार्ट और लंग्स की आवाज सुनते हैं, राइट? तो ये जो ऑस्कल्टेशन है, ये एक स्टैंडर्ड फिजिकल चेकअप का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, एक की पार्ट। एक और सिचुएशन सोचिए। थ्रू ऑस्कल्टेशन द कार्डियोलॉजिस्ट डिटेक्टेड अ फेंट हार्ट मर्मर। यहाँ कार्डियोलॉजिस्ट कौन है? हार्ट स्पेशलिस्ट, राइट? तो इस सेंटेंस का मतलब है कि ऑस्कल्टेशन के थ्रू यानी सुनकर हार्ट स्पेशलिस्ट ने एक बहुत ही हल्की सी हार्ट मर्मर, मतलब दिल की एक एबनॉर्मल साउंड का पता लगा लिया। देखा कितना इंपॉर्टेंट है ये। तो आप सोच रहे होंगे कि आजकल तो इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी है, एक्सरेज हैं, सीटी स्कैन्स हैं, तो क्या ये अभी भी इम्पोर्टेंट है? बिल्कुल। देखिए, जर्नल ऑफ अमेरिकन मेडिसिन का एक कोट है, ऑस्कल्टेशन रिमेन्स अ फंडामेंटल डायग्नोस्टिक स्किल डिस्पाइट एडवांसेस इन मेडिकल इमेजिंग टेक्नोलॉजी। इसका साफ मतलब है कि भले ही हमारे पास कितनी भी हाईटेक इमेजिंग मशीन्स आ गई हों, डॉक्टर्स के लिए स्टेथोस्कोप से सुनने की जो स्किल है ना, वो आज भी एक फंडामेंटल, एक बेसिक और ज़रूरी चीज़ है। ओके, चलिए इस वर्ड को थोड़ा और डीपली समझते हैं। यहाँ देखिए, एक तरफ है इसके सिनोनिम्स, यानी इससे मिलते जुलते कॉन्सेप्ट्स, जैसे कि स्टेथोस्कोपी, लिसनिंग, एग्जामिनेशन, ये सारे बेसिकली सुनने से रिलेटेड है। अब दूसरी तरफ देखिए, ये हैं दूसरे डायग्नोस्टिक मेथड्स। इसमें ऑस्कल्टेशन नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल पैल्पेशन, इसमें डॉक्टर हाथ से टच करके एग्जामिन करते हैं। फिर है परकशन, आपने देखा होगा डॉक्टर हल्का सा टैप करते हैं, उससे उन्हें अंदर की कंडीशन का अंदाजा होता है। और आखिर में विजुअल इंस्पेक्शन, यानी सिंपल देखकर जांच करना। तो आप समझे, ऑस्कल्टेशन इज ऑल अबाउट लिसनिंग, जबकि ये दूसरे मेथड्स टच, टैपिंग और साइट पर डिपेंड करते हैं। बस आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हैप्पी लर्निंग।